अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। तो आज का ये व्लॉग आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो इतनी मेहनत करते पर भी मेरे चैनल पे व्यूज़ ही ज़्यादा नहीं आ रहे हैं, बहुत से कम व्यूज़ आ रहे हैं, 20, 25, 30 एकाध वीडियोस पे आ जा रहे हैं। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। तो आज मैं बनाने वाली हूँ हैदराबादी स्टाइल में सोजने की फली गोश्त का शेरवा। आज हम ज़िलहज्जा के मुतालिक चंद बातें करने वाली हूँ इस वीडियो में आप लोगों के साथ। तो ज़िलहज्जा के पहले 10 दिन के अस्कार हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नज़दीक इन 10 दिनों से ज़्यादा अज़मत वाले दिन और कोई नहीं। यानी कि इसमें जो भी नेक काम करोगे, नेकी की तरफ जाओगे, गुनाह से बचेंगे तो अल्लाह ताला तमाम गुनाहों को बख्शेगा और इसका बहुत ही बड़ा सवाब देगा। यानी जो भी अपन नेक अमल करते, नमाज़ पढ़ते, कुरान पढ़ते, सदका देते, खैरात देते, भलाई करते, अल्लाह के लिए किसी को माफ़ करते, तो इन सब का अजर अल्लाह ताला ज़रूर देता, क्योंकि ये दिनों की बहुत ही बड़ी फ़जीलत है। इन 10 दिनों में किए जाने वाले नेक अमाल, ज़िलहज्जा के जो 10 दिन रहते हैं उसमें जो भी अपन यानी कि गुनाह से बचते, ज़्यादती से बचते, जुल्म से बचते, यानी किसी के ऊपर जुल्म करने से बचना, क्योंकि अल्लाह ताला के ये हुर्मत वाले महीने हैं ये, तो हम सबको ख्याल रखना चाहिए। और जो भी हज के लिए निकले हैं, हज करने के लिए, अल्लाह ताला उन सब के हज को कबूल फरमाए, उन सब की दुआओं को कबूल फरमाए। अल्लाह हम सबको भी हज व उम्रा करने की तौफ़ीक़ अनायत करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो इन दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, तकबीर पढ़ना चाहिए, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह, यानी ज़्यादातर अल्लाह ताला को याद करना, ज़िक्र करना, अल्लाह की बड़ाई बयान करते रहना, जितना चाहे अल्लाह को राज़ी करना, अपने तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला बख्श देता है। तो आज मैं ये जो सोजने की फली गोश्त का जो शेरवा है, तो आज मैं कढ़ाई में बनाने वाली, क्योंकि मेरा कुकर ख़राब हो चुका है, तो उसको बनाने देने का है मेरे को ले जाके, तो मेरे को टाइम ही नहीं मिल रहा है, तो बाहर गई तो दे दूँगी। तो इसमें मैं कैसा गला ली बोले तो प्याज डाल दी और क्या करी, प्याज को थोड़ा हल्का सा तेल में फ्राई कर ले के अदरक लहसुन हल्दी नमक डाल दे के थोड़ा सा प्याज और गोश्त को नरम होने दी मैं थोड़ा सा। तो क्या है, उसके बाद में मैं डाल दी हूँ मिर्च पाउडर डालने के बाद में अच्छे से थोड़ा सा मैं मिक्स कर ली हूँ, ताकि जो मसालों का जो पानी जो था ना वो सूख चुका है। तो इसमें मैं बारीक बारीक से टमाटर कट कर ली थी, तो टमाटर को भी मैं डाल दे के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। टमाटर जैसा कि मेरे नरम हो चुके, भुने गए, तो उसके मैं बाद में मैं डालने वाली हूँ। यहाँ पे देखिए पूरा टमाटर नरम हो चुके हैं, तो इसमें मैं दाल थोड़ी देर रख दूँगी थाली ढक के। तो यहाँ पे सोजने की फली ली थी, देखो मैं पहले से इसका छिलका निकाल के रख ली थी। तो ये सोजने की फली क्या है, मैं इसमें ऐड कर दूँगी, क्योंकि टमाटर के साथ ही एक साथ ही भुने जाएंगे, तो ऐसा भी बहुत जल्दी से आसान से गल जाते हैं। और तो फिल वक्त मैं इस तरीके से बना ले रही हूँ, जैसा मतलब कढ़ाई वगैरह में बना ले रही हूँ और गोश्त वगैरह भी इसमें गला ले रही हूँ और भी गल भी जा रहे हैं माशाल्लाह से। तो यहाँ पे देखिए तो क्या है, सोजने की फली जो गोश्त था ना गल चुका था, तो इसमें मैं डाल दी हूँ दिलबहार मसाला, जो हमारे अम्मी और दादी यूज़ करते थे। अल्लाह हमारे दादी को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, आमीन। अब तो दादी हमारे दुनिया में नहीं है, मरहूम हो चुके हैं, तो यानी अल्लाह ताला के पास जा चुके हैं, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। तो ये देखिए डालने के बाद में क्या करी, इसमें मैं अच्छे से पानी छोड़ दी हूँ, यानी कि मेरे को जितनी ग्रेवी चाहिए थी उतना मैं पानी डाल दी हूँ। तो इसको मैं क्या भी 2-3 मिनट के लिए पका लूँगी। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से खत यानी कि मेरी ग्रेवी बन चुकी है। तो इसमें मैं डाल दी हूँ लास्ट में हरी मिर्ची कटी हुई और थोड़ा सा कोतमीर डाल दी हूँ। तो बन चुकी है माशाल्लाह से, अच्छी बनती है ये सोजने की फली की। बहुत दिनों से नहीं बनाई थी मैं सोजने की फली, तो परसों मंडी को गई तो ले लेके आई थी, तो मैं सोची चलो आज यही बना दे कि यही रेसिपी डाली है और कुछ बातें भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए माशाल्लाह बन गया है मेरा सालन।
यानी कि सोजने की फली की ग्रेवी गोश्त का सालन बन चुका है। तो यहाँ पे बज रहे थे सुबह के 11:30 और इन्हों नाश्ता नहीं करे थे, दस्तक बिछाते हैं। तो आज मेरी बेटी टेस्ट करके बताने वाली है मैं कैसा बनाई है सालन। चलो बेटे बिस्मिल्लाह करो। ये सोजने की फली का शेरवा है गोश्त का। बिस्मिल्लाह। तो बेटे टेस्ट करके बताओ कैसा बना। तो यहाँ पे हस्बैंड भी आके बैठ गए। टेस्ट बिस्मिल्लाह। बहुत टेस्टी बना माशाल्लाह, अच्छा बनाएंगे। भूजा ना होना। अच्छा बनाने कैसा बना? हाँ, सोचने की फली और गोश्त टमाटर अच्छे से बने ना, हरी मिर्चियाँ भी डाले ऊपर। हाँ देखो दोस्तों, ज़रा लाइक सब्सक्राइब करो ज़रा।